अगर आपकी नाक में गुदगुदी हो रही है तो समझ लो छींकों की बारिश होने वाली है। चलो पता लगाते हैं क्यों। छींकना आपके शरीर का नेचुरल तरीका है नाक से गंदगी बाहर निकालने का। धूल, पोलन या तेज रोशनी भी छींक ला सकती है। आपके दिमाग को मैसेज मिलता है और आच्छू बाहर आ जाती है। मस्त है ना। छींक 100 माइल्स प्रति घंटे की रफ्तार से छोटी छोटी बूंदें फैला सकती हैं। इसलिए अगली बार जब छींक आए तो नाक ढक लो। ऐसे ही और मजेदार फैक्ट्स जानना चाहते हो? लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करो और भी धमाकेदार कंटेंट के लिए।